हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा। तो इस काढ़े के सिर्फ 3 बार के सेवन से आपकी सर्दी और खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। तो आइए हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है हमें। सबसे पहले हमें 4 से 5 तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा अदरक और 1 लौंग और इसके साथ पानी। अगर आप इसमें गुड़, चीनी अपने टेस्ट के लिए ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, बट मैं इसमें कुछ ऐसा ऐड नहीं करूँगी। तो आइए अब देखते हैं कि हम इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको एक पैन लेना है, इस पर हाफ कप तक पानी डालेंगे आप। ये पानी जैसे ही थोड़ा सा उबलने लगेगा उसमें हम तुलसी के पत्ते डाल देंगे। जैसे आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ही पानी उबल रहा है, तो हम ये तुलसी के पत्ते जो इसमें डाल देते हैं, इसके साथ लौंग और अदरक। जैसे कि आप देख सकते हैं पूरी तरह उबल चुका है, तो ये हमारा काढ़ा तैयार है। अगर आप इसका दिन में 3 बार सेवन करते हैं तो 1 दिन के अंदर ही आपको खांसी जुकाम में बहुत फ़र्क दिखेगा। तो आइए अब हम इसको स्ट्रेन करते हैं। स्ट्रेन करने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है। इस काढ़े के 3 बार के यूज़ से आपको खांसी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आप ज़रूर बना के देखिए एक बार घर पे, और अगर आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है तो मेरे को कमेंट करके बताइएगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।